हेलो दोस्तों, आज हम एक एडवांस्ड पीसी को असेंबल करेंगे बेस्ट कंप्यूटर्स में। यहाँ हमने सभी कंपोनेंट्स ले लिए हैं। तो चलिए इनकी असेंबलिंग शुरू करते हैं। इंटेल अल्ट्रा कोर 9 प्रोसेसर के साथ ये सबसे एडवांस्ड पीसी है जो DDR5 RAM को सपोर्ट करेगा। सैमसंग की 1 TB SSD के साथ। लेटेस्ट 50 सीरीज 5070 ग्राफिक कार्ड। आप भी अपने अकॉर्डिंग पीसी बिल्ड करा सकते हैं। इसका प्राइस ओनली 1,50,000।